सो हेलो दोस्तों, मैं इशू और आपका इशू एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल साथ करता हूँ। तो दोस्तों फर्स्टली हैप्पी न्यू ईयर एवरीवन। तो दोस्तों आज हम बना लेंगे 5 पिन सोल्डरिंग आयरन स्टैंड। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अब हम लोग एमडीए बोर्ड ले लेंगे और दोस्तों जितना भी इसमें सामान यूज हुआ है उसका साइज और नेम आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा। तो दोस्तों हम लोग एमडीए बोर्ड ले लेंगे और दोस्तों हम लोग फेविकोल ले लेंगे और दोस्तों फेविकोल से हम लोग एमडीए बोर्ड को अच्छी तरह चिपका लेंगे। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं हम लोग एमडीए बोर्ड को अच्छी तरह चिपका लेंगे। तो दोस्तों मैंने एमडीए बोर्ड को अच्छी तरह चिपका लिया है। दोस्तों मैंने वीडियो स्किप कर दिया जिससे कि हमारा टाइम बच जाए। दोस्तों हम लोग इसको साइड में रखते हैं और दोस्तों हम लोग उसके ऊपर और सीट ले लेंगे। तो दोस्तों हम लोग 5 पिन सॉकेट ले लेंगे। दोस्तों 5 पिन सॉकेट और ये आपको इलेक्ट्रॉनिक के साथ में मिल जाएगा। ये देख सकते हैं हम लोग फैन रेगुलेटर ले लेंगे। ये भी दोस्तों आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप में मिल जाएगा। तो दोस्तों अब हम लोग इसको इसमें अच्छी तरह लगा लेते हैं। मैंने पहले ही एमडी बोर्ड कट कर लिया था जिससे हमारा टाइम वेस्ट ना हो। अब दोस्तों हम लोग स्क्रू ले लेंगे और स्क्रू से 5 पिन सॉकेट और रोटरी को हम लोग अच्छी तरह इसमें लगा लेंगे। जैसे कि दोस्तों लोग देख सकते हैं मैंने 4 स्क्रू अच्छी तरह लगा लिया है। दोस्तों मैंने वीडियो स्किप कर दी जिससे हमारा टाइम वेस्ट ना हो। दोस्तों हम लोग एक नट ले लेंगे, ये आपको हार्डवेयर की शॉप में मिल जाएगा। इसको हम यहाँ पे लगा लेंगे। यहाँ पे इसको हम इसलिए लगाएंगे क्योंकि यहाँ पे हमारा सोल्डरिंग वायर यहाँ पे हम लोग इसको रख सकें। तो दोस्तों इसको हम अच्छी तरह यहाँ पे लगा लेंगे। तो दोस्तों हम लोग एक स्प्रिंग ले लेंगे। ये स्प्रिंग आपको साइकिल के शॉप में मिल जाएगी। और दोस्तों हम एक स्क्रू ले लेंगे, ये भी आपको दोस्तों वहीं पे मिल जाएगी। तो दोस्तों हम लोग अब स्प्रिंग को यहाँ पे अच्छी तरह लगा लेते हैं। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैंने स्प्रिंग यहाँ पे अच्छी तरह लगा लिया है। तो दोस्तों अब हम लोग रिंग मार ले लेंगे। ये दोस्तों आपको हार्डवेयर के शॉप में मिल जाएगा। दोस्तों इसको हम थोड़ा सा कट कर लेंगे और इसे कट करके हम लोग एमडी बोर्ड पे अच्छी तरह चिपका देंगे। जैसे दोस्तों लोग देख सकते हैं मैंने रिमार कट कर लिया है। अब दोस्तों हम लोग डबल साइड टेप ले लेंगे और दोस्तों इसकी सहायता से हम लोग इसको यहाँ पे अच्छी तरह चिपका देंगे।
तो दोस्तों हम लोग रेगमार्क को यहाँ पे अच्छी तरह चुका दें। तो दोस्तों अब हम लोग वायर ले लेंगे। तो दोस्तों जो हमने MDF बोर्ड का बॉक्स बनाया था उसे हम लोग ले लेंगे। तो दोस्तों चलिए हम लोग अब वायरिंग कर लेते हैं। इसका वायरिंग बहुत ही सिंपल है। तो दोस्तों रेगुलेटर का एक वायर हम लोग 5 पिन सॉकेट में और दूसरा वाला वायर डायरेक्ट मेन वायर में, और मेन वायर का एक वायर हम लोग 5 पिन सॉकेट के दूसरे हिस्से में लगा देंगे। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहे जिससे कि आपको पूरी नॉलेज मिल सके। तो दोस्तों जैसा कि लोग देख सकते हैं हम लोगों ने वायरिंग अच्छी तरह से कर लिया है। रेगुलेटर का एक वायर 5 पिन सॉकेट में और दूसरा वायर मेन वायर में और एक मेन वायर 5 पिन सॉकेट में। तो दोस्तों अब हम लोग वायर टेप ले लेंगे और इसको वायर पे अच्छी तरह लगा देंगे जिससे कि हमारा शॉर्ट सर्किट ना हो। दोस्तों हम लोग टेप को अच्छे से लगा चुके हैं। दोस्तों अब हम लोग फेविकोल ले लेंगे और जो MDF बोर्ड का ऊपर वाला हिस्सा है उसे अच्छी तरह हम लोग चिपका देंगे। जैसा कि दोस्तों लोग देख सकते हैं हमने इसे अच्छी तरह चिपका लिया है। चलिए दोस्तों अब इसकी हम टेस्टिंग करते हैं। उसके पहले हम लोग सोल्डरिंग पेस्ट ले लेंगे और उस पर डबल साइड टेप लगा के हम लोग यहाँ पे इसको अच्छी तरह चिपका देंगे। तो दोस्तों हमने सोल्डरिंग पेस्ट को यहाँ पे अच्छी तरह चिपका लिया है। अब दोस्तों हम सोल्डरिंग वायर ले लेंगे और जो हमने नट लगाया था इसको यहाँ पे जैसे दोस्तों लोग देख सकते हैं ये हमारा सोल्डरिंग आयरन स्टैंड बहुत अच्छा बन चुका है। तो दोस्तों चलिए अब इसकी टेस्टिंग करते हैं। दोस्तों मैं पहले आपको मल्टीमीटर चेक करके दिखा देता हूँ मेरे घर पर कितनी लाइट आ रही है। जैसे दोस्तों लोग देख सकते हैं मेरे घर में इस टाइम 206,759 लाइट वोल्टेज आ रही है। अब दोस्तों मैं आपको रेगुलेटर जो हमने बनाया है सोल्डरिंग आयरन स्टैंड उसको चेक करके दिखाता हूँ उसकी रोटरी अच्छी तरह वर्क कर रही है नहीं।
तो दोस्तों चलिए इसकी टेस्ट करते हैं हम लोग। दोस्तों हमने रोटरी ऑफ कर लिया था, और दोस्तों हम लोग ऑन करते हैं। जैसे दोस्तों लोग देख सकते हैं वोल्टेज 140 120 हो रहा, फिर 128, फिर रोटे हम लोग घुमाया 134 35 142 154 196। दोस्तों अब हमारा ऑफ हो गया, क्योंकि दोस्तों हमारे घर में इस टाइम बहुत कम लाइट आ रही है कुछ वजह से। तो दोस्तों हमारा ये अच्छी तरह वर्क कर रहा है। दोस्तों हम लोग सोल्डिंग आयल ले लेंगे, और दोस्तों हम लोग इसको प्लग इन कर लेंगे। जैसे दोस्तों आप लोग मैं एक बार फिर से टेस्ट करके दिखाता हूँ। दोस्तों जिस प्रकार हम रोटरी को बढ़ाते जाएंगे उस पर हमारी सोल्डिंग आयरन की लाइट बढ़ती चली जाएगी। दोस्तों हमारा सोल्डिंग आयरन स्टैंड बहुत अच्छा वर्क कर रहा है। दोस्तों मैं आपको सोल्डिंग करके दिखा देता हूँ। दोस्तों एक चार्जिंग प्लेट है ख़राब सा, उसमें वायर आपको सोल्डिंग करके दिखा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों लोग देख सकते हैं हमारा सोल्डिंग आयरन अच्छी तरह वर्क कर रहा है, और हमने सोल्डिंग अच्छी तरह कर लिया है। तो दोस्तों हमने जो रिंग मार्क लगाया था उसका काम, जैसे सोल्डिंग आयरन पर डस्ट जम जाती है उसे क्लीन करना है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट करना ना भूलें।